भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर के तर्जमान अल्ताफ ठाकुर ने वजीर आला उमर अब्दुल्ला के दूसरे बजट को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि यह बजट शोर तो बहुत है मगर इसमें कोई जान नहीं। जुम्मे के रोज एक बयान में अल्ताफ ठाकुर ने कहा कि हुकूमत ने बजट को गैर मामूली बनाकर पेश किया मगर चंद ही घंटों में उसकी हकीकत आवाम के सामने आ गई। अल्ताफ ठाकुर के मुताबिक बजट में ना विजन है, ना नीयत और ना ही अमली इकदामात। अल्ताफ ठाकुर ने कहा कि वजीर आला ने तवील तकरीर जरूर की लेकिन इसमें कोई ठोस मवाद मौजूद नहीं था। उनका कहना था कि खाली बर्तन ज्यादा आवाज करते हैं और ये बजट इसी की एक मिसाल है। बीजेपी तर्जुमान ने इल्जाम लगाया कि हुकूमत इंतखाबात से कबल किए गए वादों को नजरअंदाज कर रही है और पुरानी स्कीमों को नया नाम देकर पेश किया गया है। उनके मुताबिक बजट कागजों में तो अच्छा लगता है मगर जमीनी सतह पर आवाम को कोई हकीकी राहत नहीं मिलेगी। उन्होंने मुफ्त बिजली के वादे पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि इसे सिर्फ AAY के तहत आने वाले खानदानों तक महदूद करना आवाम के साथ धोखा है। उनका कहना था कि इस फैसले से महज 5 से 7% आबादी ही मुस्तफीद होगी जो फला नहीं बल्कि महज दिखावा है। अल्ताफ ठाकुर ने कहा कि बजट में ज्यादातर मरकजी स्पॉन्सर्ड स्कीमों को ही दोहराया गया और जम्मू कश्मीर के मखसूस मसाइल के हल के लिए कोई अलग रोड मैप पेश नहीं किया गया। उन्होंने यह भी कहा कि हुकूमत ने इंतखाबी वादों पर खामोशी इख्तियार कर ली है, न मुफ्त गैस सिलेंडरों का जिक्र है और न ही रोजगार की जमानत का कोई वाज़ा मंसूबा सामने आया। बीजेपी तर्जमान के मुताबिक तालीम याफ्ता नौजवानों, डेली वेजर्स और आर्जी मुलाजमिन के लिए बजट में कोई मौसर हिकमत अमली शामिल नहीं जो इंतहाई तशवीशनाक है। आखिर में अल्ताफ ठाकुर ने कहा कि हुकूमत ने आवाम की तवक्कात बहुत बुलंद कर दी मगर नतीजा न होने के बराबर रहा। उनके मुताबिक आवाम इस बजट के शोर को पहचान लेगी और वक्त आने पर इसका जवाब जरूर देंगे।